व्हाट्सएप दोस्तों, तुम सब लोग कैसे हो? आई थिंक तुम सब लोग बहुत अच्छे ही होंगे। मैं हूँ आकाश, और मैंने पिछले वीडियो में जो बोला था ना कि मुझे मेरा मोटो ब्लॉगिंग सेटअप के ऊपर उसमें बहुत एकदम बकवास नॉइस आ रहा था। मैंने बाद में देखा कि जब मैंने मोटो ब्लॉगिंग करना शुरू किया था, चले तो निकलने के बाद मैंने रिकॉर्डिंग देखा तो एकदम पूरा रिकॉर्डिंग ही बर्बाद हो गया। सो मैंने उस नॉइस की वजह से कुछ उपाय ढूंढा है। एकदम सस्ता सा उपाय है। 15 रुपये में या फिर 20 रुपये में आपका वो सेटअप हो जाएगा। उसमें एकदम भी मुझे लगता है, मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया। सो ट्राई करते हैं और आ, आपका जो है हेलमेट है उसको एक काम करना है, या फिर जो पैडिंग है ये वाला, इसको आपको थोड़ा सा हल्का खोलना पड़ेगा। ठीक है। और खोलने के बाद क्या करना पड़ेगा मैं आपको दिखाता हूँ। खोलने के बाद ये जो मास्क है कि इसको आप काट लेना। काट लेके इसको इधर इस साइड को अब इधर घुसा दो, ऐसे करके इसको इस तरफ घुसा दो और इसको इस तरफ घुसा दो। ये घुसा दिया और फिर आप एडजस्ट कर लेना कि आपके चिन के हिसाब से कितना आपको गैप चाहिए। ठीक है। तो आप घुसा दे के इसके बाद यहाँ पे जो गैप मिलता है ना, यहाँ पे जो गैप मिलेगा वहाँ पे फेविक्विक लगा दो, लगा के इसको काट देना। तो चलो हम सेटअप करके आपसे मिलते हैं। तो ये हो गया रेडी। और ये जो ये जो वायर है मैंने खोल के रखा है, ये जो रस्सी है, क्योंकि भाई मुझे ऐसे बांधना है, क्योंकि मेरा चिन बहुत लंबा है, इसलिए मैंने इसको खोल के रखा है। ठीक है। आप चाहो तो इसको यहाँ पे भी, आपका चिन छोटा है तो आप यहाँ पे फेविक्विक लगा के इसको एकदम एडजस्ट कर सकते हो, चिपका सकते हो ये इधर ऐसे। ठीक है। ये तो मेरा वायर है, हेडफोन माइक का वायर है। तो चलो अब इसको ट्राई करके देखते हैं इसका रिज़ल्ट कैसा आता है। चलो मिलते हैं बाइक पे। तो गए हम गाड़ी पे, और चले बिना टाइम वेस्ट किए देखते हैं। मुझे लगता है भाई मेरा वॉइस एकदम क्लियर ही आएगा। मैंने थोड़ा वीडियो चेक करके भी देखा है। हाँ, एकदम ही नॉइस नहीं आएगा। और ये मेरे घर के सामने ही भाई रोड है, हाईवे। तो हाईवे पे टेस्ट करने का एक फ़ायदा है, क्योंकि भाई हाईवे पे नॉइस ज़्यादा आता है, क्योंकि भाई विंड की वजह से रास्ता खुला है ना, विंड बहुत आता है। तो इसमें मैं ट्राई करता हूँ। मुझे नहीं लगता कि भाई नॉइस एकदम ही आएगा, विंड नॉइस। और देखो भाई मेरा मेरा जो फ़ोन है भाई पोको M2 Pro है, और उसमें नॉइस कैंसिलेशन का कोई भी ऑप्शन नहीं है। सो इसमें थोड़ा दिक्कत होता है क्योंकि बहुत बहुत फ़ोन है जो पोको भी एक फ़ोन है X2, उसमें बहुत नॉइस कैंसिलेशन का एक ऑप्शन है जो ऑटोमेटिकली आपका नॉइस कैंसिल कर देता है। तो मेरे अंदर तो ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। भाई पुलिस वाला है भाई। प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना यार। तुम्हारा एक एक कमेंट मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, एक एक लाइक बहुत ज़रूरी है, एक एक सब्सक्राइब भी बहुत ज़रूरी है। तो भाई प्लीज़, तुम्हारे भाई को सपोर्ट चाहिए और सपोर्ट करते रहो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।